दुनिया की 5 सबसे खतरनाक डॉग्स जो एक सांड को भी संभाल सकते हैं। नंबर 5 पे है डोगो अर्जेंटिनो। पिटबुल जैसा दिखने वाला है डॉग, पिटबुल जितना ही ताकतवर और निडर है। नंबर 4 से पहले पिटबुल को बेस्ट ब्रीड मानने वाले लाइक और सब्सक्राइब करो। नंबर 4 दुनिया का सबसे डिसिप्लिन डॉग डोबरमन पिंचर, जो अपने मालिक पर खतरा भांपते ही सुपर अलर्ट मोड में चला जाता है। नंबर 3 पर है सेंट बर्नार्ड द हैवीवेट चैंपियन। ये डॉग इतना तगड़ा और स्ट्रॉन्ग होता है कि इसे रेस्क्यू ऑपरेशंस में इस्तेमाल किया जाता है। नंबर 4 पर है चाइनीज टिबेटन मास्टिफ, एक ऐसी सुपर हाइब्रिड ब्रीड जिससे भेड़िए भी डरते हैं। नंबर 1 पे है सेंट्रल एशियन शेपर्ड या फिर कहो मॉन्स्टर अलाबाई, दुनिया की अकेली ब्रीड जो कंगाल की बराबरी कर सकती है। आपको कौन सा डॉग पसंद आया, कमेंट करो।